In this video, I will discuss about the 8085 microprocessor. Okay? So, 8085 microprocessor means what? Basically, previously when the microprocessor had first developed, is basically the series of the 4000 series. After that is coming to 8000 series, when the Motorola, Zilog, these processors are in the market. And next one is the 8080 series is coming. And latest by it is 8085 plus microprocessor on those days, which one divergent by the Intel. Okay, so what do you mean by the microprocessor? There are two terms. One is the micro and another processor. If the device size is so much small and it should be in process, so it is known as the microprocessor. A device ka, device mein size itna chota hai, isliye micro bolta hai. Uske baad kya hai? Processor hai. Processor kya hai? To ye process ko execute karta hai, to isliye isko processor bolta hai. So, 8085 processor का कितने के characteristics है? तो 8085 processor है designed by LSI and VLSI technology. Okay, defined by VLSI और LSI technology. Next क्या है? 3 megahertz clock frequency और operating frequency. Designed by NMOS technology. Okay. Designed by NMOS technology. LSI, VLSI technology में बनता है. NMOS technology या MOS का design consideration है. 3 MHz का clock frequency. Data bus क्या है? 8 bit. 8 number of lines are used for the data. So, in a single time it carry 8 bit data. So, the word length is equals to 8 bit or 1 byte. ठीक है, तो word length क्या है? 8 bit. तो जिस processor में data bus का size जितना है, वो processor के अपना उतना bit processor बोलता है. ये 8 bit data bus है, तो इसके लिए हम 8085 का 8 bit processor बोलता है. Next क्या है? Address bus. Address bus क्या है? इसका 16 bit. Okay? तो 16 bit एड्रेस बस जो है इसके साथ ये कितना एड्रेस लोकेट कर सकता है 2 to the power 16, दैट मींस द 64 KB, 64 KB लोकेशन स्टार्टिंग फ्रॉम 0000 हेक्स, इज अ हेक्साडेसिमल नंबर सिस्टम इन केस ऑफ द माइक्रोप्रोसेसर, एंड एफ हेक्स. इन बिटवीन दिस देयर इज अ 64 KB लोकेशन, मतलब है 65536 लोकेशन है यहां पे. So, these are the 8085 basic जो features जो है, वो हमने समझ लिए. अभी क्या है? बस को समझना है. बस क्या है? हम जानते हैं ट्रांसपोर्ट में बस क्या है, वो आदमी को यहाँ एक जगह से एक दूसरे जगह पर ले जाता है. तो यहाँ पे बस क्या है? इसे यहाँ पे बस जो है ये फिजिकल लाइन है. वो फिजिकल लाइन में क्या है, ये जो इंफॉर्मेशन है बीट्स है, वो बीट्स को एक पॉइंट से दूसरा पॉइंट तक, एक ब्लॉक से दूसरा ब्लॉक तक ले जाता है. तो देयर आर 3 टाइप्स ऑफ बस. वन इज नोन एज द डेटा बस, नेक्स्ट वन इज नोन एज द एड्रेस बस, एंड लास्ट वन नोन एज द कंट्रोल बस. व्हेन यू गो फॉर द डेटा बस, दैट मींस दिस बस इज कैरी ओनली द इंफॉर्मेशन व्हिच इज यूज्ड फॉर द डेटा. ओके, सो इन केस ऑफ द डेटा देयर आर 2 ऑपरेशन. वन इज द रीड ऑपरेशन, another one is the write operation. So data for the incoming and data for the outgoing, so that the data bus always the bidirection. If the number of lines should be increased by 2, 3, or should be in the number of 1, 2, not in the 1, if 1 it is fine. If it is a 2, 3, 4, greater than 1, then we can define this way, like this. This is the more than one line are present, so it is a bidirectional. So if it is a single line, then this direction should be the same for both the case. But if a single line hai, to uske hum a line se denote karta hai. But if the line zyada hai, matlab kya hai, 2, 3, 4, 5 e sab hai, to hum usko a taraf se denote karta hai. To address bus kya hai? Address bus kya hai? Address locate karna hai. To address locate karne ke baad uske sath koi information revert back nahi karta hai. मतलब क्या है, हम यह एड्रेस को लोकेट करना है, तो लोकेट कर दिया हमने, तो यहां से क्या लिया है, कुछ नहीं. तो इसलिए एड्रेस बस ऑलवेज होता है क्या, यूनिडायरेक्शनल, एक ही तरफ जाता है.
Okay, so when the number of lines are more, so we denote the address line in this way. Next one is the control signal. It carries the only control signal or controls. That means you locate the address, you transmit the data. Okay, after that, what is the process of in the data? हम ये डेटा लेकर क्या करेंगे, हमको डेटा लेकर क्या करना है, तो वही सब जाता है कंट्रोल सिग्नल के बाद, कंट्रोल सिग्नल के साथ. ओके, तो कंट्रोल सिग्नल क्या है? कंट्रोल सिग्नल यहाँ पे है यूनिडायरेक्शनल है, क्योंकि कंट्रोल सिग्नल ऑलवेज सिंगल लाइन है, वो एक ही लाइन पे जाता है. ठीक है, तो कंट्रोल सिग्नल हर टाइम में सिंगल लाइन रहता है. क्लियर, तो ये है तीनों टाइप का सिग्नल. 8085 प्रोसेसर में डेटा बस है जहां पे बाई डायरेक्शनल है, एड्रेस बस है यूनिडायरेक्शनल, एंड कंट्रोल बस है सिंगल डायरेक्शनल है. ठीक है, तो उसके बाद क्या है, 8085 और कोई नहीं प्रोसेसर कैन ऑपरेट इन थ्री डिफरेंट वे. ओके, मतलब क्या है, फर्स्ट ऑफ ऑल ये है फेच, क्या है फेच, नेक्स्ट क्या है डिकोड, एंड नेक्स्ट क्या है एग्जीक्यूट. फेच का मतलब क्या है, प्रोसेसर कैन अंडरस्टैंड दिस इंस्ट्रक्शन इज प्रीवियसली डिफाइंड इन द माइक्रोप्रोसेसर 8085. क्या है फेज का मतलब, क्या है ऑलरेडी माइक्रो 8085 के अंदर ये इंस्ट्रक्शन हम लिख दिया है, तो 8085 के समझ जाता है कि ये मेरा इंस्ट्रक्शन है, 8085 के इंस्ट्रक्शन है, तो इसलिए ये ऑपरेशन क्या बोलता है फेज. ओके, उसके बाद क्या है, वो इंस्ट्रक्शन क्या है, पहले हम समझ गया ये मेरा इंस्ट्रक्शन है, 8085 इंस्ट्रक्शन है, तो 8085 समझ गया, तो इसके लिए प्रोसेस को बोलता है फेज. आफ्टर क्रॉसिंग द फेज देन हाउ द प्रोसेस विल एग्जीक्यूट विद दिस पर्टिकुलर इंस्ट्रक्शन, वो जो इंस्ट्रक्शन है, इंस्ट्रक्शन का मतलब क्या है, ये है डिकोड. उसके बाद क्या है, तो आप लोग इंस्ट्रक्शन समझ गया, उसके बाद वो इंस्ट्रक्शन लेके क्या करना है, सपोज है एड करना है, सब्ट्रैक्ट करना है, ट्रांसफर करना है, वो क्या करना है, वो है एग्जीक्यूट है. तो एवरी इंस्ट्रक्शन का तीनों स्टेप है, एक है फेच है, एक है डिकोड है, और दूसरा क्या है एग्जीक्यूट है. क्लियर, तो ये तीनों स्टेप है माइक्रोप्रोसेसर में चलता है. सो 8085 में क्या है, 8085 में है 16 बिट का एड्रेस बस है, 16 बिट का एड्रेस बस, 16 बिट का एड्रेस बस. डेटा बस क्या है, 8 बिट का डेटा बस है. ओके, तो प्रॉब्लम क्या है, प्रॉब्लम है ये हम 16 बिट को जो एड्रेस बस है इसके हम दोनों तरफ में डिवाइड कर दिया, क्या है A0 तक A7 एक साइड में रखा है और दूसरा साइड में क्या रखा है A8 to A15 है. तो इसे ये हम नाम दिया है कि इसका A8 to A15 का दिया है हायर ऑर्डर, क्या दिया है हायर ऑर्डर. जस्ट इस टाइम में हम वो पिन डायग्राम डिस्कशन करेंगे, तो उस टाइम हम बोलेंगे क्यों ये हायर ऑर्डर है, ये क्या है लोअर ऑर्डर है. ओके, और डेटा बस क्या है, 8 बिट का है डेटा बस है, D02 D7 है, तो हम एक साथ मार्च कर देता है तो क्या मिल जाता है, D02 D7 मार्च हो जाता है, इसके साथ क्या हो जाता है AD0 to AD7, ये है मल्टीप्लेक्स डेटा एंड एड्रेस. क्या पे, इन्हें पे दोनों सिग्नल है, एक साथ डेटा भी है एड्रेस भी है, और उसके साथ ये है A2A15 ये हायर ऑर्डर है, इसके साथ क्या ओनली एड्रेस है. ठीक है, मतलब एड्रेस बस डेटा बस और कंट्रोल बस हो गया. उसके बाद क्या है, एड्रेस बस 16 बिट का है, दोनों टाइप के हम डिवाइड कर दिया. डेटा बस क्या है, D0 to D7 है, उसके साथ मल्टीप्लेक्स और लोअर ऑर्डर है, और एमी प्रोसेसर और 8085 प्रोसेसर तीनों टाइप में ऑपरेशन करता है, फेज डिकोड एंड एग्जीक्यूट. इन केस ऑफ 8085 बेसिकली प्रोसेस करता है क्या है, सीरियल प्रोसेस. मतलब क्या है, एक प्रोसेस स्टार्ट होगा, मतलब है फर्स्ट प्रोसेस फेज वन स्टार्ट होगा, उसके बाद फर्स्ट प्रोसेस का डिकोड होगा, उसके बाद फर्स्ट प्रोसेस का एग्जीक्यूट होगा, उसके बाद सेकेंड प्रोसेस का फेज होगा, एक तरफ चलता है. जब तक एक प्रोसेस एंड नहीं हुआ उसके बाद भी नेक्स्ट प्रोसेस स्टार्ट हुआ, एक प्रोसेस जब तक एंड नहीं हुआ दूसरा प्रोसेस कभी नहीं स्टार्ट होता है. इसलिए 8085 प्रोसेसर का यही आर्किटेक्चर है, इसलिए 8085 प्रोसेसर बहुत स्लो है. ओके, स्लो है प्रीवियसली, नाउ इज अ पैरेलल प्रोसेस जो है अभी है 8086 के बाद, अभी तो पेंटियम प्रोसेसर सब चल रहा है. मतलब 8085 जो प्रोसेसर वहां पे ये स्ट्रक्चर इन तरफ से है, फर्स्ट इंस्ट्रक्शन जो है ये फेच होगा, डिकोड होगा, एग्जीक्यूट होगा, उसके बाद सेकंड इंस्ट्रक्शन फेच करने के लिए आ जाता है. ओके, ठीक है, 5 जो प्रोसेसर है, तो 8085 में बहुत सारे डिफरेंट ब्लॉक्स है,
जब हम नेक्स्ट वीडियो में जो आर्किटेक्चर का वीडियो है वो वीडियो में हम देखेंगे 8085 का ब्लॉक में क्या क्या है। तो और एक चीज ध्यान में रखना है 8085 का 3 मेगाहर्ट्ज क्लॉक फ्रीक्वेंसी। ओके सो इसके टाइम साइकिल जो है टी स्टेट बोलता है हम। टी स्टेट क्या है? जो मिनिमम टाइम ड्यूरेशन रिक्वायर होता है एक क्लॉक पल्स के लिए। ओके है टी इक्वल्स टू एफ का वैल्यू है 3 मेगाहर्ट्ज तो टी इक्वल्स टू 1 बाय एफ है तो 1/3 × 10⁶ है। सो क्या है यहाँ पे कितना निकलता है 1/3 × 10⁶ ऊपर में जाता क्या होता है 10⁻⁶ सेकंड। सो 1/3 × 10⁶ मतलब क्या है माइक्रो सेकंड। सो 0.33 माइक्रो सेकंड दैट मींस 3.33 माइक्रो सेकंड ही है टी स्टेट इसका। टी स्टेट मतलब क्या है? टी स्टेट मतलब है एक क्लॉक पल्स जो है एक क्लॉक पल्स का वैल्यू है। ठीक है तो ये है टी स्टेट। तो 3 मेगाहर्ट्ज क्लॉक फ्रीक्वेंसी है। तो 8085 में क्या है दोनों पिन रैज हम देखेंगे जब डिस्कस करेंगे आर्किटेक्चर में X1 और X2। सो X1 X2 के में क्या है एक क्रिस्टल दिया हुआ है। एक क्रिस्टल क्या है क्वार्ट्ज रहता है सम ऑफ द टाइम्स डिफरेंट मटेरियल रहता है। सो ये X1 X2 दोनों पिन है ये 3 मेगाहर्ट्ज में ऑपरेट करेंगे ये 3 मेगाहर्ट्ज में इस 3 मेगाहर्ट्ज में ये दिस 3 मेगाहर्ट्ज में ऑपरेट करेंगे। तो क्या है ये जो चीज है इसको 6 मेगाहर्ट्ज में रखना चाहिए बिकॉज ये डिवाइड कर देता है फ्रीक्वेंसी को ये 3 मेगाहर्ट्ज चला जाता है ये 3 मेगाहर्ट्ज तो क्रिस्टल का फ्रीक्वेंसी 6 मेगाहर्ट्ज होना चाहिए। तो इस वीडियो में हम क्या क्या बोला है डेटा बस एड्रेस बस और कंट्रोल बस क्या है। एड्रेस बस डेटा बस कितना बिट का है 8085 के आर्किटेक्चर में हम दिखा जाएगा। उसके बाद 8085 का जो कैरेक्टरिस्टिक्स है इनमोस्ट टेक्नोलॉजी में डिजाइन है LSI और VLSI डिजाइन फैब्रिकेशन टेक्निक जो है 3 मेगाहर्ट्ज क्लॉक फ्रीक्वेंसी है और 256 टाइप्स का प्रोग्राम है। अब जब हम प्रोग्राम की बात करेंगे तो इसको हम डिसाइड करेंगे और डिस्कस करेंगे 256 का इंस्ट्रक्शन है 256 नंबर है। तो एक टाइम टी स्टेट क्या है 0.33 माइक्रो सेकंड का है और क्या 3 मेगाहर्ट्ज में क्लॉक फ्रीक्वेंसी है। तो इसको बोलता है हम 8 बिट प्रोसेसर क्या है तो डेटा बस जो है वो 8 बिट का ही है और क्या है 16 बिट का एड्रेस बस है। इसलिए ये क्या है 2^16 जो है 64 KB जो लोकेशन वही लोकेशन को ये एग्जीक्यूट करता और लोकेशन को डिनोट करता है मतलब क्या है 00 से स्टार्ट करके F तक चलता है। ये टोटल 65536 का टोटल लोकेशन है। ये 8085 के बारे में बेसिक जो इंफॉर्मेशन है हम नेक्स्ट वीडियो में 8085 का जो ब्लॉक डायग्राम है आर्किटेक्चर है उस वीडियो में हम फुल्ली एक्सप्लेन करेंगे वो कितना ब्लॉक है कौन ब्लॉक का क्या क्या काम है उस काम के लिए एक्सप्लेन करेंगे नेक्स्ट वीडियो में 8085 का आर्किटेक्चर जो है। ओके थैंक यू।